नमस्कार मित्रों, मैं आपको लहसुन और अदरक की चटनी बता रहा हूँ। 4-5 पुती लें और छील लें। छील करके निया आप उतना ही अदरक मिला लें। काली मिर्च डालना चाहें तो काली मिर्च भी डाल सकते हैं 1-2, और आपके नमक और हरी मिर्च डालें। हल्का सा पानी या टमाटर डाल सकते हैं। बहुत अच्छी चटनी बनेगी। इससे आपके खांसी, जुकाम, नज़ला, पेट में गैस, इसके लिए बहुत अच्छी चटनी है। बहुत ही अच्छे फ़ायदे हैं। बनाएं, लाभ उठाएं और इसी के साथ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।